अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो जनाब आज आपके लिए बहुत अच्छी रेसिपी है, सर्दियों का एक तोहफ़ा है। दवाई जो लोग खाते हैं, नज़ला ज़ुकाम, फ्लू, खांसी और सर में दर्द का बहुत मसला है, तो उसके लिए ये एक ख़ास रेसिपी है, देसी टोटका है कह लें इसको। इसको दोधी भी कहते हैं और ये एक मेडिसिन के तौर पे इस्तेमाल होती है। ये आज हम बनाएंगे। खशकाश है 1 कप, बादाम हाफ कप, सौंफ है 2 चम्मच, काली मिर्च है हाफ टी स्पून, 2 चम्मच 4 मगज़ है और ये शक्कर है। ये अपनी मर्ज़ी से आप ले लें, अपने हिसाब से कम ज़्यादा जितनी रखनी। मैंने ये भी हाफ कप ही डाला है इसमें। इसको करेंगे अब ग्राइंड। ये बादाम और 4 मगज़ सौंफ ये सबसे पहले पीसेंगे इसको। ये बहुत अच्छी है, नज़ला ज़ुकाम सर्दी आजकल हो रहा है, बच्चों को फ्लू हो रहा है। ये बना के दें, घर में रखें। ये 2 चम्मच रात को ऐसे ही दे दें। अगर नहीं खाते तो दूध को पका के गर्म करके उसमें डाल के ये दें बच्चों को। ये पीस के डाल देंगे। ये ऐसे ही मिक्स कर दें इसमें। अगर आप चाहें तो इसमें काले चने भी पीस के डाल सकते हैं। ये इस तरह इसको मिक्स कर लें। अच्छी तरह से मिक्स करके किसी जार में भर लें और फ्रिज में रखें इसको, क्योंकि खशकाश को हमने धोया हुआ है। इसको अच्छी तरह से वॉश करना, इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है। अगर चने डालने चाहें तो वो भी हाफ कप इसके साथ ही पीस लें। और दूध में डालनी है तो दूध का 1 कप लें और ये चम्मच 2 वाले भर के दूध में डालें। अच्छी तरह से पका के इसको पी लें। रात को खुद पिएं, बच्चों को पिलाएं, या किसी और को फ्लू है, सर में दर्द है, फ्लू है, नज़र कमज़ोर है, वो उसके लिए बहुत अच्छी है। ये ज़रूर घर में बना के रखें, सर्दियों में ख़ास करके। ये ऐसी चीज़ें घर में देसी बनाया करें, बच्चों को दिया करें, दवाइयों से बेहतर है, बहुत बेहतर है। ये मेरी अम्मी की रेसिपी। छोटे होते हुए कभी हमने तो ये दवाइयाँ वगैरह नहीं खाई थी। आजकल तो बच्चों को डेली ज़रूरत पड़ती है। यही रात को देती थी, कभी दूध में डालकर या वैसे ही ऐसे ही खा लेते थे। वीडियो पसंद आए लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें। अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।